ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग के बारे में कुछ ऐसी बातें जिन्हें जानकर आप हैरान हो जाओगे। नंबर 1, तो दोस्तों ऑस्ट्रिच एक पक्षी होने के बावजूद उड़ नहीं सकता, क्योंकि ऑस्ट्रिच का शरीर इसके पंखों के मुकाबले में ज्यादा भारी होता है। लेकिन दोस्तों ये दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला पक्षी है, जो कि 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। नंबर 2, ऑस्ट्रिच दुनिया का इकलौता ऐसा पक्षी है जिसकी आंखें उसके दिमाग से भी ज्यादा बड़ी होती हैं, और बड़ी आंखें होने की वजह से ऑस्ट्रिच 5 किलोमीटर दूर चल रही छोटी सी हलचल को भी आराम से देख सकता है। नंबर 3, तो दोस्तों